अरे भाई ये टंकी भी तो लगी हुई है, ये हेलीकॉप्टर से तो लैंड करवाई नहीं है हमने, और इन्हें एक पाइप जोड़ने को और दिखाते तो उसके 1000 रुपए एक्स्ट्रा मांगते हैं। तो इनको बताएंगे क्या क्या भेज देते हैं और हम खुद ही पाइप खोल के टंकी देखने लगते हैं। पर खोलने के बाद तो ये समझ नहीं आता कि पानी निकल कहाँ से रहा है, क्योंकि कहीं से फूटी भी नहीं होती। तो लास्ट ऑप्शन इसको चेक करने का यही बचता है कि इसमें पानी डालो जब पता लगेगी। तो इसको साइड में रखी, पहले तो नीचे से भर के एक बाल्टी लेके आया, फिर दूसरी और फिर तीसरी, पर इतने पानी में तो इसको कुछ असर ही नहीं हो रहा था, पता ही नहीं चल रहा था कि पानी निकल कहाँ से रहा है। तो हार मान के पहले जिस पे टंकी रखी थी फट्टे पे, इसे हटाकर सबसे पहले ईंट का बेस बनाते हैं और टंकी रख देते हैं, और अब पानी भरते हैं तो पानी भी नहीं निकल रहा होता, सही चल रही होती है।